दोस्तों, शहर की भीड़-भाड़ वाली गलियों में एक कुत्ता रहता था। लोग उसे मोती कहकर बुलाते थे। मोती का कोई अपना घर नहीं था, क्योंकि पूरी गली ही उसका घर थी। बच्चे स्कूल से लौटते समय टिफिन का बचा हुआ खाना मोती को दे देते। मोती इतने में ही खुश हो जाता। एक रात गली में एक अनजान आदमी चोरी से घर में घुसने की कोशिश कर रहा था। मोती ये देखता है और जोर-जोर से भौंकने लगता है। सारे गली वाले घर के बाहर आ जाते हैं और चोर भाग जाता है। दोस्तों, ये डॉग हमसे बस प्यार चाहते हैं। इंडियन डॉग्स के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है।